सब्सक्राइब करें हमारे यस न्यूज़ चैनल को और बगल वाले घंटे को दबा दें जिससे मैं आप लोगों को लेटेस्ट वीडियो दे सकूं। यूपी में आफत की बारिश, पिछले 24 घंटे में 15 की मौत, कुल आंकड़ा 85 की पार। यूपी में भारी बारिश के कारण पिछले 24 घंटों में 15 लोगों की मौत हो चुकी है। बारिश की वजह से अब तक कुल 85 लोगों की मौत हो चुकी है, जबकि 84 लोग घायल हो चुके हैं। प्रशासनिक जानकारी के मुताबिक करीब 500 घरों को नुकसान पहुंचा है, साथ ही सैकड़ों पशुधन की भी मौत हुई है। मौसम विभाग ने पश्चिमी और पूर्व यूपी में भारी बारिश की अलर्ट जारी किया है। गंगा का जलस्तर बढ़ा। वाराणसी में गंगा के जलस्तर बढ़ने के कारण प्रशासन ने एनडीआरएफ के साथ तहसीलों की एसडीएम को निरीक्षण करने का आदेश दिया है। राहत और बचाव कार्यों के लिए 48 नार्मों को रिजर्व रखा गया है। केंद्रीय जल आयोग की रिपोर्ट के मुताबिक मंगलवार सुबह जलस्तर 85.83 मीटर रिकॉर्ड किया गया है। घाट के किनारे बने कई मंदिर डूब चुके हैं। काशी में 24 घंटे में 1.06 मीटर की बढ़ोतरी हुई है। वहीं यमुना के बढ़ते जलस्तर को देखते हुए कोटा बैराज से रविवार को पानी छोड़ा गया है, जिसकी वजह से गंगा का जलस्तर तेजी से बढ़ा है। कई जिलों में अलर्ट है। मौसम विभाग ने बागपत, सहारनपुर, मेरठ, लखनऊ, गोरखपुर, महाराजगंज, देवरिया और वाराणसी समेत कई जिलों में भारी बारिश का अलर्ट जारी किया गया है। मौसम विभाग के निदेशक जेपी गुप्ता के मुताबिक पिछले 24 घंटों में बिजनौर के नज़दीक नजीबाबाद में 106 मिलीमीटर बारिश हुई है, जबकि हरदोई में 59 मिलीमीटर, सुल्तानपुर में 44 मिलीमीटर, बनारस में 42.6 मिलीमीटर, अलीगढ़ में 27 मिलीमीटर बारिश हुई है। तो दोस्तों, ये वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।